Hello and welcome to Vanik. I am Deepak sir, and from today we will be starting your chemistry syllabus. So guys, in chemistry generally you will be getting 6 to 7 questions in all the exams. It may vary, but maximum 6 to 7 questions you will be getting. If the question is like suppose you are giving your state level exams, in your state level exams you will be getting out of 100 questions in GS part, chemistry will be maximum 5 to 6 or 7 questions. In SSC you are getting 25 questions in your general awareness, and from chemistry you will be getting maximum 3 questions. And same in SI exams, in your state you will be getting maximum 10 questions in chemistry. So chemistry is an important part if you are preparing for competitive. So we will be starting our introduction to chemistry, but before that I will be telling you that in case of chemistry, generally we are dividing chemistry into two parts. One is your applied chemistry, and another one is your core chemistry. Now what is this applied chemistry? When you say applied chemistry, that means ये एप्लीकेशन के ऊपर रहेगा. जैसे सोचो कि एप्लीकेशन मतलब सपोज यू आर ईटिंग कुरकुरे, एंड इन दैट कुरकुरे पैकेट व्हाट इज द गैस दैट इज फिल्ड इन दैट कुरकुरे पैकेट, दैट इज योर क्वेश्चन. एंड यू ऑल नो दैट इज नाइट्रोजन गैस. सिमिलरली इन केस ऑफ एरोप्लेन टायर्स, विच गैस इज फिल्ड इन योर एरोप्लेन टायर्स, विच गैस इज फिल्ड इन योर फुटबॉल टायर्स, व्हाट यू आर यूजिंग इन बेकिंग पाउडर, मीन्स द बेकिंग पाउडर हाउ इट इज मेड. These are the questions which are in applied chemistry you will be getting, and this applied chemistry contains 80% of your syllabus, or 80% of the questions you will be getting from this applied chemistry, and rest 20% you will be getting in the core chemistry. And this core chemistry contains atomic structure. You will be reading how the atoms are made, what is the composition of atoms, who have discovered these atoms, and what are isotopes, what are isotones. These, all these things you will be reading in atomic structure. Similarly, in the core chemistry, very important chapter, that is periodic table. This is very very important chapter, and in the periodic table we will be studying about different blocks. Like you may have studied in 8th class or 9th class that we have 4 blocks. We have metals, we have non-metals, we have metalloids. So where this elements are present and why they are present in that block, that you will study in periodic table. So basically this is very easy. इसको हम लोग हाइप कर लेते हैं क्या कि यार इतना बड़ा है कॉम्पिटिटिव एग्जाम, क्या क्या पढ़ेंगे, 11th क्लास का केमिस्ट्री पढ़ेंगे, 12th क्लास का पढ़ेंगे, 8th क्लास का पढ़ेंगे. ऐसा कुछ नहीं है. वी ओनली हैव टू फोकस वट वी विल बी गेटिंग इन द एग्जाम्स. वी ओनली हैव टू फोकस हाउ वी विल बी मगिंग इट, or we will be understanding the concepts and let the process begins. So when we start our chemistry, first we will be knowing about what is chemistry. We all know chemistry, it is called study of matter. Now what do you mean by matter? Matter kya hai? Matter is anything that occupies some space and it has mass. See, when we say what is matter, matter refers to anything that occupies some space and has mass. इसका मतलब क्या है? जैसे अभी सोचो कि मैंने ये पेन पकड़ा है, ये पेन मैटर होगा कि नहीं? होगा. कैसे होगा? It is occupying some space, it has some mass, so this pen is a matter. Human beings, they are also forms of matter. Whatever in your daily life is occupying some space and has some mass, that is called as matter. Next, how this matter exists. Generally, according to the existence, matter is classified into 5 states: solid, liquid, gas, plasma, Bose-Einstein condensate. Before we start,
मैं तो आप लोग को एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि आप लोग मेरे चलते चलते आराम से नोट बनाते हुए चलिए. नोट मेकिंग नोट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इफ यू आर नॉट मेकिंग नोट्स यू आर थिंकिंग कि हाँ हो जाएगा, वीडियो देख लेंगे हो जाएगा. ऐसा नहीं होगा, नोट्स बनाना है. जो भी डाउट्स है आप कमेंट में लिखिए, वी विल बी क्लियरिंग दोज डाउट्स एंड इन अवर डिस्कशन क्लास ऑल्सो वी विल बी क्लियरिंग द कॉन्सेप्ट्स, डोंट वरी. सो बिफोर वी गो इन टू द एग्जिस्टेंस ऑफ मैटर वी विल बी टेलिंग आई विल बी टेलिंग यू वट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस सॉलिड लिक्विड एंड गैस. दिस इज दिस थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर हम लोग 8 क्लास से पढ़ते आ रहे हैं. अभी रिसेंटली फ्रॉम 1970s वी आर रीडिंग अबाउट प्लाज्मा, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट. प्लाज्मा इज द फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर, फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर इज बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट. वट इज द डिफरेंस बिटवीन सॉलिड लिक्विड एंड गैस. सी वेन यू आर टेलिंग अबाउट सॉलिड, सॉलिड इज वट न सॉलिड, दीज आर द सब्सटेंसेस विच हैव फिक्स्ड शेप and volume. We all know this, substances which have fixed shape and volume, they are called solid. And whenever we are telling about liquid, liquid means they have fixed volume, they don't have a fixed shape. And in case of gas, they neither have fixed shape neither have fixed volume. First, this is the first important point. So pehle fir se bol raha hu, solid they have fixed shape and fixed volume. Liquid, they have fixed volume, no definite shape. They will assume the shape of the container in which they are filled. Similarly, in case of gas, they do not have fixed shape and fixed volume. First point. Second point, we will be talking about intermolecular space. See, what do you mean by this intermolecular space? Dekho, jaise abhi ek solid le liye, ek cube le liye. Jaise ek cube le liye hum log. Now, this cube, हाउ दिस क्यूब इज मेड, ये क्यूब कैसे बना होगा? ये क्यूब स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स लेके ये क्यूब हम लोग बनाए होंगे. एंड दिस स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स दे आर फॉर वेन दे आर फॉर्मिंग द क्यूब दे आर फॉर्मिंग इन ए डेफिनाइट स्पेस, दे आर एज्यूमिंग ए शेप. सो वी आर टेलिंग दिस दैट द सॉलिड हैव ए फिक्स्ड शेप. सो वेन वी विल बी टेलिंग अबाउट द स्पेस, then we will be talking about intermolecular space. That is, in case of solid, the intermolecular distance, remember this very important, intermolecular distance in case of solid is very less. Understood? Intermolecular distance in case of solid is very less. In case of liquid, it is medium, and in case of gas, it is very high intermolecular distance. समझ में आया? Number three, density. ये बहुत easy है. अगर intermolecular distance in case of the particles it is very less in case of solid, तो obviously उसका density क्या होगा? Density is very high. In case of liquid it is medium and in case of gas density is very less. समझ में आया? ये तीन definition, ये तीन important difference please remember. In case of solid it has fixed shape and volume. In case of liquid, it has fixed volume. And in case of gas, it has neither fixed shape nor fixed volume. Samajh mein hai? Similarly, intermolecular distance in case of solid, it is very less. Medium in case of liquid. In case of gas, it is very high. Okay. Next. Abhi dekhiye. Next, I will be telling you a simple property of a gas. Whenever we are saying about the gas, we all know, जब हम लोग गैस को हीट करेंगे तो क्या होगा? When the gas is heated, it expands. And when the gas is cooled, it compresses or it condenses. तो इसी property गैस का इस property से हम लोग को दो states of matter मिला. That is, one is your plasma, very important, please try to remember. One is your plasma and another one is your Bose-Einstein condensate. What do you mean by plasma? Plasma, जैसे अभी आप लोग बोलोगे कि plasma सर हम लोग के blood में तो plasma है, या blood में तो plasma है, लेकिन that plasma
is biological plasma, you can say. How? Because it consists of iron particles. बोलते हैं ना हम लोग hemoglobin रहेगा, ठीक है? तो blood का plasma is different from this plasma. This plasma is what? When the gas particles, gaseous particles, please remember this, when the gaseous particles comes in contact with high temperature, remember this property, high temperature or high electric field. Please remember this. When the gaseous particles comes in contact with high temperature or high electric field, it forms plasma. And यही एग्जाम में आता है. इन केस ऑफ योर रेलवे एग्जाम्स इट हैज बीन आस्क्ड व्हाट इज द फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर. हम लोग को ऐसे ही रिमेंबर करना है कि ऐसा नहीं है कि पहले सॉलिड जो याद में आया सेकंड में प्लाज्मा, ऐसा नहीं है. 1, 2, 3 फर्स्ट स्टेट इज सॉलिड, देन लिक्विड, देन गैस. फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर इज प्लाज्मा. एंड व्हाट इज प्लाज्मा, व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ प्लाज्मा. व्हाट इज प्लाज्मा? व्हेन द गैसेस पार्टिकल्स व्हेन दे कम्स इन कॉन्टैक्ट विथ हाई टेम्परेचर और हाई इलेक्ट्रिक फील्ड. अभी बोलोगे कि सर एग्जाम्पल क्या है. एग्जाम्पल है जैसे अभी सोचो कि लाइटनिंग होता है. इन दैट लाइटनिंग ऑलरेडी गैसेस पार्टिकल्स आर प्रेजेंट इन द एटमोस्फियर. इन दैट लाइटनिंग वी हैव हाई इलेक्ट्रिक फील्ड. एंड व्हेन द गैसेस पार्टिकल्स कम्स इन कॉन्टैक्ट विथ हाई इलेक्ट्रिक फील्ड इट विल फॉर्म प्लाज्मा. अंडरस्टूड? सो The next important property of plasma is what? This is ionized particles. Please remember, this is ionized particles. So I think all of you are clear. So number one, first point, that when the gases they are heated, they expand. Or jab expand hoga, so if these gaseous particles they are coming under the contact of high temperature and high electric field, they will form plasma. Next, this plasma is they are ionized particles. Next, plasma is fourth state of matter. If you want to write, you can write also. Gaseous particles when comes in contact with high temperature and high electric field, they are plasma. Plasma is ionized particle. Next, plasma is the fourth state of matter. This was the question. Please remember this. And who has discovered plasma? ये भी question आ सकता है. Crookes, William Crookes. He has discovered the concept of plasma. Please remember this. Next is your Bose-Einstein condensate. Already I have told that the gaseous particles when they are cooled, then they condenses or they compress itself. So Bose-Einstein condensate bhi waisa hi hai. These particles, they are also gaseous particles, but they are condensed particles. They are condensed particles. Remember this. And Bose-Einstein condensate, these particles, they exist at a temperature that is -273.15 degree Celsius. Remember this. And this -273.15 degree Celsius is also called absolute temperature or Kelvin scale. Ye exam mein aata hai. Absolute temperature likh dega. Absolute temperature is option de dega -273.15 degree Celsius, -273.15 Kelvin de dega. जीरो डिग्री से जीरो केल्विन दे देगा, ऐसा करके क्वेश्चन है. तो ऑप्शन क्या होगा, ये तुम्हारा मेन आंसर क्या होगा, -273.15 डिग्री सेल्सियस. समझ में? सो वी आर क्लियर विथ द फाइव स्टेट्स ऑफ मैटर. फर्स्ट इज योर सॉलिड लिक्विड गैस. द डिफरेंस इज दैट इन केस ऑफ सॉलिड फिक्स्ड शेप एंड फिक्स्ड वॉल्यूम. इन केस ऑफ लिक्विड ओनली वी हैव फिक्स्ड वॉल्यूम, नो डेफिनेट शेप. इन केस ऑफ गैस नो फिक्स्ड शेप, नो फिक्स्ड वॉल्यूम. समझ में? Second is intermolecular distance. In case of solid, intermolecular distance is very less. In case of liquid, it is medium. In case of gas, the intermolecular distance or intermolecular space is very high. Number three, third point, density. Intermolecular space, agar kam hai, to density jyada hoga in case of solid.
liquid, medium, and density of the gases are very less. Aaya samajh mein? Similarly, plasma and Bose Einstein, please remember, I'm again telling you, fourth state of matter is plasma, fifth state of matter is Bose Einstein condensate. Okay? Next. Next, we'll be going. Next slide. Next. Already we have seen, according to the existence, matter is divided into five states. Now, according to the physical and chemical property, how the matter is classified? One is your pure substance, another one is your impure substance. Pure substance is again classified into two types. One is your elements, another one is your compounds. Impure substance is classified in only one type, single type, that is mixtures. So before going into all these things, we will be again talking about a simple thing, that is, what do you mean by atoms? What do you mean by atoms? Atoms kya hai? Atoms, jaise main example deta, aisa socho ki maine tumko bola ki suppose a bottle is there, theek hai, ek cylinder hai. ये सिलेंडर को हम लोग बोलते हैं ये सिलेंडर है. एंड सपोज आई एम टेलिंग दिस इज ए कॉपर सिलेंडर. सपोज मैं बोल रहा हूँ दिस है कॉपर सिलेंडर, तो इसको कॉपर सिलेंडर क्यों बोल रहे हैं, इसको सिल्वर क्यों नहीं बोल रहे है कि नहीं? तो ये कॉपर सिलेंडर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि दिस सिलेंडर इज मेड अप ऑफ वेरी टाइनी पार्टिकल्स. दिस सिलेंडर इज मेड अप ऑफ वेरी टाइनी पार्टिकल्स, है ना. ये टाइनी पार्टिकल्स जो है इसके, ये जो टाइनी पार्टिकल्स है, दिस टाइनी पार्टिकल्स इज कॉल्ड atoms. So we can say the definition of atoms is what? That atom is the smallest particle of an element. Samajh mein? Smallest particle of an element, this is atom. Iska aur bhi hai. Smallest particle of an element which takes part in chemical reaction. Very important. Smallest particle of an element which takes part, which takes part in chemical reaction. This was your question in previous state exam. Which among the following particle takes part in chemical reaction? Atom, element, compound, mixture. Answer was atom. Sab mark ke aage element. Kaise? Kyun mark ke aage element? Dekho. Aise socho. Suppose there is a reaction called carbon plus oxygen, which is forming carbon dioxide. Hai na? Ye reaction. Abhi ये कार्बन डाइऑक्साइड कैसे फॉर्म हुआ? जनरल सेंस से हम लोग देखेंगे कि सर कार्बन है, कार्बन ऑक्सीजन के साथ मिल गया और इट हैज फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड. नहीं, होता क्या है, ये जो कार्बन है, कार्बन का जो एलिमेंट है, इट विल ब्रेक इनटू स्मॉल स्मॉल एटम्स. समझ में? शक्तिमान तो देखे होंगे. शक्तिमान में क्या होता है? शक्तिमान का जो फॉर्मेशन होगा देखना, मतलब वो क्या होगा, सारे कण जो अणु बोलते हैं, अणु, तो दैट अणु इज कॉल्ड योर एटम्स. तो दिस कार्बन एलिमेंट विल ब्रेक इनटू सिंपलर पार्टिकल्स, दैट इज कॉल्ड एटम्स. दैट इज, ये जो सिंपलर पार्टिकल होगा ये कौन सा पार्टिकल होगा? ये कार्बन का पार्टिकल होगा. सिमिलरली दिस ऑक्सीजन, इट विल ऑल्सो ब्रेक इंटू सिंपलर पार्टिकल्स. समझ में आया कि नहीं? तो ये कार्बन और ऑक्सीजन ब्रेक करने के बाद दीज पार्टिकल्स दे विल कंबाइन. आया समझ में? ये जो एटम्स है, ये एटम कार्बन का एटम्स ऑक्सीजन का एटम्स, दे विल कंबाइन एंड दे विल फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड पार्टिकल्स. आया समझ में? सो एटम्स डेफिनेशन इज स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट विच टेक्स पार्ट इन केमिकल रिएक्शन. आई थिंक ऑल आर क्लियर. अच्छा, अभी देखो,
Next. Next, we will be going to elements. What do you mean by elements? What do you mean by elements? देखो, what is the element? Elements are substances which are made up of similar. Remember this point. Substances which are made up of similar kind of atoms. देखो, एक चीज मैं बोल रहा हूँ. ये जो केमिस्ट्री हम लोग पढ़ रहे हैं. I know this maybe this will be difficult for arts students and commerce students. If they are from arts background or commerce background, उन लोग के लिए maybe difficult होगा. But believe me, ऐसा कुछ है नहीं इसमें कि difficult लगे. Very easy chapter. And only one thing you have to do, you have to attend your classes and you have to write notes. क्योंकि अगर notes नहीं लिख रहे हो तो कोई फायदा नहीं है. Believe me that. अगर नोट्स नहीं लिख रहे हो तो कोई फायदा नहीं होगा. और अगर नोट्स है एंड यू आर प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस, देन आप लोग का पार हो जाएगा. डोंट वरी. तो ठीक है, एटम्स समझ में आए. व्हाट इज एटम्स? एटम्स आर, इट इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट विच टेक्स पार्ट इन केमिकल रिएक्शन. फर्स्ट पॉइंट. सेकेंड पॉइंट, प्लीज रिमेंबर, हु इज कॉल्ड द फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी. फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी इज जॉन डाल्टन. ठीक है, फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी जॉन डाल्टन. व्हाई जॉन डाल्टन? बिकॉज जॉन डाल्टन, ही वॉज द फर्स्ट पर्सन हु स्टेटेड दैट एटम्स आर द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट विच इज इनडिविजिबल इन नेचर. विच इन बाई फर्दर एक्सपेरिमेंट्स, रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट किया, चैडविक ने एक्सपेरिमेंट किया, फिर बोला गया एटम को हम लोग फिर से फर्दर डिवाइड कर सकते हैं इंटू सब एटोमिक पार्टिकल्स. बट दैट इज अ डिफरेंट केस. बट नाउ यू हैव टू रिमेंबर, फादर ऑफ एटोमिक थ्योरी इज जॉन डाल्टन एंड वट इज द डेफिनेशन ऑफ एटम. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू एलिमेंट्स. सी, एलिमेंट्स आर स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट. इट अभी देखो एलिमेंट्स. एलिमेंट्स सब्सटेंसेस विच आर मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स. नाउ फर्स्ट थिंग, एलिमेंट्स अकॉर्डिंग टू रॉबर्ट बॉयल, हु हैज गिवन द कॉन्सेप्ट ऑफ एलिमेंट्स, ही हैज स्टेटेड दिस स्टेटमेंट दैट द सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स. जैसे मैंने अभी तुम लोग को बोला कि कॉपर का सिलेंडर है. ठीक है, कॉपर का सिलेंडर है. और अगर कॉपर का सिलेंडर है, देन दैट कॉपर सिलेंडर इज मेड अप ऑफ कॉपर एटम्स. अगर गोल्ड का चेन है, देन दैट गोल्ड चेन कंसिस्ट ऑफ गोल्ड एटम्स. एंड दैट गोल्ड एटम्स, दे आर डिफाइनिंग दिस गोल्ड एलिमेंट. कॉपर एटम्स, दे आर डिफाइनिंग द कॉपर एलिमेंट. सो वी आर सेइंग दैट सब्सटेंसेस विच आर मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स. देखो मैं रिपीटेडली ये चीज बोल रहा हूं, सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स दैट आर कॉल्ड दे आर कॉल्ड एलिमेंट्स. ऐसा में नेक्स्ट. अभी देखो एलिमेंट्स, जैसे हम लोग ने देखा फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी और हु हैज कॉइंड द कॉन्सेप्ट ऑफ एटॉमिक थ्योरी जॉन डाल्टन. रॉबर्ट बॉयल, he has given the concept of elements. And remember, very important, all these are written, substances which are made up of similar kind of atoms, concept of element was given by Robert Boyle. And according to atomicity kya hai? Atomicity means how many number of atoms are there. Ye bhi questions aaya tha. Atomicity, what do you mean by atomicity? Number of atoms. According to atomicity, element can be classified into monoatomic element, diatomic element, triatomic element. Remember, अभी बोलोगे सर tetraatomic भी है, pentatomic भी है, octatomic भी है, है. लेकिन in nature, we are finding the elements in free state like this.
नेचर में फ्री स्टेट में एलिमेंट्स यू विल बी गेटिंग लाइक दिस ओनली. नेचर में ऑक्टा एटॉमिक नहीं मिलेगा, पेंटा एटॉमिक नहीं मिलेगा, पर मैग्नी दैट इज वी हैव टू प्रिपेयर इट, वी हैव टू केमिकली कंबाइन इट, तब मिलेगा. एंड वो कॉन्सेप्ट हो जाएगा किसका, मॉलिक्यूल्स का. ठीक है, देखो अकॉर्डिंग टू एटोमिसिटी एलिमेंट कैन बी क्लासिफाइड इनटू मोनो एटॉमिक एलिमेंट, डाई एटॉमिक एलिमेंट, ट्राई एटॉमिक एलिमेंट. ट्राई एटॉमिक एलिमेंट एक है, इसको याद करने का कोई बड़ा चीज नहीं है, दैट इज ओजोन O3. इसमें से एक क्वेश्चन आता है, व्हाट इज द एलोट्रोप, ये कॉन्सेप्ट हम लोग पता चलेगा, डोंट वरी, विच इज द एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन. क्वेश्चन आता है ये, एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन, दिस इज ओजोन, एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन. दो क्वेश्चन हुआ, ट्राई एटॉमिक एलिमेंट एक ही है ओजोन, एंड व्हाट इज द एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन, दैट इज ओजोन. सिमिलरली डाई एटोमिक एलिमेंट, इसको याद रखने का तरीका हम लोग क्लास में भी वैसे बताते हैं ये सब चीज, तो इसको याद रखने का तरीका यह है कि यू हैव टू रिमेंबर लाइक दिस, एच ओ एन सी एल बी आर आई एफ, इसको एक ही तरीके से याद रखो, दैट इज कॉल्ड हंकल ब्रिफ. ठीक है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन फ्लोरीन, फिर से बोल रहा हूँ, हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन फ्लोरीन. ठीक है, दीज सेवन एलिमेंट्स दे आर कॉल्ड डाईएटॉमिक एलिमेंट्स. क्वेश्चंस बहुत इजी आएगा, जैसे देखो ऐसे पूछेगा विच, ऐसे लिख लेगा चॉइस में, बोल देगा विच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट ए डाई एटोमिक एलिमेंट. इजी है, तुमको बस मोनो एटोम ट्राई एटोमिक एक याद रखना है ओजोन, और डाई एटोमिक साथ याद रखना है, इजी है साथ रखने, याद रखना. विच ऑफ द फॉलोइंग इज डाई एटोम विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए डाई एटोमिक एलिमेंट, आंसर इज नियॉन. इनको छोड़ के और जितने भी रह गए वो सारे क्या बन जाएंगे, मोनो एटोमिक एलिमेंट, मतलब दे हैव सिंगल एटम. इन नेचर दे आर फाउंड लाइक दिस, जैसे नियॉन हुआ, अब जैसे पोटेशियम, दैट इज ऑल्सो ए मोनो एटोमिक एलिमेंट, वैसे जैसे सोडियम, दिस इज ऑल्सो ए मोनो एटोमिक एलिमेंट. यू कैनॉट राइट सोडियम, ऐसे इसको नहीं लिख सकते, Na2 नहीं लिख सकते, समझ गए. अच्छा, होप यू आर ऑल अंडरस्टैंडिंग और यू आर विथ मी. समझ में आया, मोनो एटोमिक डाई एटोमिक ट्राई एटोमिक. When you are seeing triatomic, triatomic means they contains three atoms of oxygen, and that is only one, that is ozone, and ozone is what? Allotrope of oxygen is also ozone. Number two, diatomic element, diatomic element, साथ है HON, HON, CL, BR, IF, Hunkel brief, hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorine, ब्रोमीन आयोडीन क्लोरीन. ठीक है, एंड रेस्ट ऑल द एलिमेंट्स दे आर रेस्ट ऑल द एलिमेंट्स दे आर मोनो एटोमिक एलिमेंट्स. जैसे फॉर एग्जाम्पल यू कैन से, ऐसे बोल सकते हो मोनो एटोमिक एलिमेंट्स, जितने भी नोबल गैसेस हैं, नोबल गैसेस, ऑल दिस नोबल गैसेस दे आर मोनो एटोमिक एलिमेंट्स. नोबल गैसेस याद रखने का तरीका क्या है, you can remember like this, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. ठीक है, इसको याद रखने का तरीका क्या है, क्लास में बोलते हैं हम लोग. अभी देखो हीना नीना, ठीक है, हीना नीना और करीना, समझ में, हीना नीना और करीना की को बाहर रखो, हीना नीना और करीना की जेरोक्स रानी. एक दो बार करोगे हो जाएगा, कोई बड़ा चीज नहीं है, वेरी इजी, केमिस्ट्री इज वेरी इजी. हीना नीना और करीना की जेरोक्स रानी, ऑल दीज एलिमेंट्स दे आर कॉल्ड नोबल गैसेस, एंड नोबल गैसेस आर मोनो एटोमिक एलिमेंट्स. सो आई थिंक यू ऑल आर क्लियर कि एलिमेंट्स मतलब क्या है,
एटम्स मतलब क्या है बोलो? एटम्स आर दे आर द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट विच टेक्स पार्ट इन द केमिकल रिएक्शन. फादर ऑफ एटम जॉन डाल्टन, याद रखा. एलिमेंट्स, कॉन्सेप्ट ऑफ एलिमेंट वॉज गिवन बाई रॉबर्ट बॉयल. एंड वॉट आर एलिमेंट्स? दे आर द सब्सटेंसेस विच आर मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स. एंड अकॉर्डिंग टू एटोमिसिटी एलिमेंट्स कैन बी क्लासिफाइड इन टू थ्री टाइप्स. रिमेंबर दैट, थ्री टाइप्स: मोनो एटोमिक, डाई एटोमिक एंड ट्राई एटोमिक. ट्राई एटोमिक एलिमेंट कितना है? एक, ओजोन. डाई एटोमिक एलिमेंट कितना है? सात. हंकल ब्रीफ: हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरिन, ब्रोमिन, आयोडिन, फ्लोरिन. एंड मोनो एटोमिक एलिमेंट एक ही है. मोनो एंड रेस्ट ऑफ द एलिमेंट, सॉरी, रेस्ट ऑफ द एलिमेंट्स दे आर ऑल मोनो एटोमिक एलिमेंट एंड दे आर नोबल गैसेस. दे मे बी ग्रुप वन एलिमेंट्स, डोंट वरी, ये सारा हम लोग याद रखेंगे. ऐसा में नेक्स्ट वी विल बी गोइंग टू आफ्टर एलिमेंट्स हम लोग अभी देखेंगे वाटर कंपाउंड्स. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ज्यादातर क्वेश्चंस इन योर एसएससी यू विल बी गेटिंग फ्रॉम दिस कंपाउंड्स. हम लोग को देखना है कि कितना कंपाउंड है, व्हाट आर देयर ट्रेड नेम, व्हाट आर देयर केमिकल नेम, व्हाट आर देयर यूजेस, ये सारा हम लोग को पढ़ना पड़ेगा. ठीक है, अभी देखो कंपाउंड्स. व्हाट आर कंपाउंड्स? कंपाउंड्स आर मेड अप ऑफ डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स. समझने का कोशिश करो. जैसे मैंने कहा कि सोडियम है, Na, Na इज योर सोडियम. ठीक है, और एक ले लिए, और एक ले लिए एलिमेंट क्लोरीन. ये एक एलिमेंट है, ये भी एक एलिमेंट है. ठीक है, हम लोग बोलेंगे कि सोडियम इज मेड अप ऑफ सोडियम एटम्स, क्लोरीन इज मेड अप ऑफ क्लोरीन एटम्स. सोडियम इज मेड अप ऑफ सोडियम एटम्स, क्लोरीन इज मेड अप ऑफ क्लोरीन एटम्स. अभी जैसे हम लोग सोडियम और क्लोरीन दोनों को मिला देंगे, इट विल फॉर्म NaCl, सोडियम क्लोराइड. तो सोडियम क्लोराइड क्या बन गया? सोडियम क्लोराइड इज ए कंपाउंड. एंड दिस कंपाउंड इज मेड अप ऑफ डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स, सो इट इज कॉल्ड कंपाउंड. समझ में? वैसे ही और एग्जांपल ले लेंगे. अगर मैं बोला Na2CO3, ठीक है, Na2CO3 में इसका ऐसा पूछता है कभी कभी कि NaOTCO3 का एटोमिसिटी कितना है, बोलो. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Na2CO3 का एटोमिसिटी कितना है? लड़का लोग क्या करेगा? सोडियम है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, एटोमिसिटी इज 3. नो, एटोमिसिटी इज 3 + 2 + 5 + 1 = 6. एटोमिसिटी इज 6. क्यों? कितना सोडियम है? दो सोडियम है. कितना कार्बन है? एक कार्बन है. कितना ऑक्सीजन है? 3 ऑक्सीजन है. क्या है ऑक्सीजन? ऑक्सीजन का कितना एटम्स कंबाइन किया है? सोडियम का कितना एटम्स कंबाइन किया है? कार्बन का कितना एटम्स कंबाइन किया है? दैट इज योर कंपाउंड. सो वी कैन से कंपाउंड इज मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स, सॉरी, डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स. फर्स्ट पॉइंट. सेकेंड, कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड इन ए फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट. कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड इन ए फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट. कैसे? जैसे हम लोग बोले H2O. H2O में व्हाट इज द मॉलिक्यूलर मास ऑफ ऑक्सीजन? मास ऑफ ऑक्सीजन इज 16. एंड व्हाट इज द मास ऑफ हाइड्रोजन? 1. कितना हाइड्रोजन है? 2 हाइड्रोजन है, तो 2:16. 2:16, इसको सिंपलर रेशियो में कितना हो जाएगा? 1:8. ऐसा सोचो कि वाटर को, वाटर हम लोग अगर मैं ऐसे लिख दूं इसको H2O2, इसको वाटर बोलेंगे क्या? नहीं. क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो कितना हो जाएगा? 2:32, मतलब 1:16 हो गया. ऑलवेज रिमेंबर, कंपाउंड्स हैव फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट. कंपाउंड्स ऑलवेज कंबाइन इन ए फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट. दैट मीन्स इफ यू आर टेलिंग वाटर, देन वाटर में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वेट कितना रहेगा? वाटर में हाइड्रोजन ऑक्सीजन का रेशियो कितना रहेगा? 1:8. यू कैन नॉट राइट 8:1 ऑल्सो. 8:1 भी नहीं ले सकते. समझ में आएगी नहीं? क्यों?
क्योंकि पहला है तुम्हारा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन इज 2, ऑक्सीजन का मास 16, इसको सिंपलर रेशियो में हम लोग कर दिए 1:8. सो इफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इज कंबाइनिंग इन ए रेशियो ऑफ 1:8, देन वी विल से दैट इट इज वाटर. इफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन आर कंबाइनिंग इन ए रेशियो ऑफ 1:16, देन वी विल से इट इज ए डिफरेंट कंपाउंड, दैट इज हाइड्रोजन पेरोक्साइड. देख लो हाइड्रोजन पेरोक्साइड आ गया है तो सोच लो हाइड्रोजन पेरोक्साइड यूज कहां पे होता है. हाइड्रोजन पेरोक्साइड जनरली इट इज यूज्ड टू रिमूव डर्ट. जैसे अभी ओल्ड ऑयल वॉल पेंटिंग्स रहेगा, वो जो ऑयल वॉल पेंटिंग्स होता है वो वहां पेंटिंग में अगर डस्ट जमा हो गया है तो उसको हम लोग पोछा नहीं मार सकते. पोछा मारने से क्या होगा, वो सारा पेंटिंग ही खराब हो जाएगा. तो विदाउट अफेक्टिंग द पेंट हाउ यू विल बी रिमूविंग द डस्ट, यू विल बी रिमूविंग बाई यूजिंग हाइड्रोजन पेरोक्साइड. सिमिलरली जैसे ईयर वैक्स हो जाता है तो ईयर वैक्स निकालने के लिए भी यू कैन यूज दिस हाइड्रोजन पेरोक्साइड. माउथ वॉश जैसे वो कॉलगेट का जेल आता है, कॉलगेट का जो माउथ क्लीनर सब आता है तो उसमें भी यूज होता है क्या हाइड्रोजन पेरोक्साइड. ठीक है, सो क्लियर. कंपाउंड, कंपाउंड्स आर व्हाट कंपाउंड्स आर द सब्सटेंसेस विच आर मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड, सॉरी वो कंपाउंड्स आर सब्सटेंसेस विच आर मेड अप ऑफ डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स. कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड, रिमेंबर दिस, कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड इन ए फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट. तो तीन चीज समझ में आया, एक है एटम्स स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट, नेक्स्ट इज योर एलिमेंट. एलिमेंट क्या है, दे आर मेड अप ऑफ सेम और सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स. और कंपाउंड्स, कंपाउंड्स आर सब्सटेंसेस मेड अप ऑफ डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट्स. आया समझ में. नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसे तुम लोग को 50 कंपाउंड याद रखना है. यहाँ पे छोटा सा एग्जांपल दे दिया हूँ, नेक्स्ट विल बी गिविंग यू पीडीएफ, डोंट वरी. नेम ऑफ द कंपाउंड, जैसे क्या याद रखना है, देखो सपोज NaOH है, NaOH को, NaOH का केमिकल नेम क्या है, केमिकल नेम इज सोडियम हाइड्रोक्साइड. ठीक है, ट्रेड नेम यही आता है एग्जाम में हमेशा, यू विल बी गेटिंग दिस इन योर एग्जाम. व्हाट इज द ट्रेड नेम ऑफ NaOH, ट्रेड नेम ऑफ NaOH इज कॉस्टिक सोडा. इसमें कंफ्यूजन नहीं होने का, ठीक है. NaOH का ट्रेड नेम है कॉस्टिक सोडा. NaCl, NaCl का ट्रेड नेम है रॉक सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट भी बोलो, टेबल सॉल्ट भी बोलो, सत्याग्रह सॉल्ट भी बोलो. ठीक है, सत्याग्रह सॉल्ट, इट वॉज ए क्वेश्चन इन UPSC एग्जाम. तो NaCl जनरली ये क्वेश्चन SSC में रॉक सॉल्ट बहुत बार आ चुका है. केमिकल नेम क्या है, सोडियम क्लोराइड. Na2B4O7 केमिकल नेम इज सोडियम बोरेट एंड योर ट्रेड नेम इज बोरेक्स. दिस इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये अभी भी आ चुका है. Na2CO3 10H2O, दिस इज कॉल्ड वाशिंग सोडा, ट्रेड नेम और यू कैन ऑल्सो से कॉमन नेम. एंड इसका केमिकल नेम क्या है, सोडियम कार्बोनेट. वैसे NaHCO3 सोडियम बाइकार्बोनेट. बच्चा जनरली क्या होता है, वी गेट टू कंफ्यूज कि सोडियम कार्बोनेट का नेम कैसे, सोडियम कार्बोनेट का सर फॉर्मूला, सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला कैसे याद रखो. देखो Na2CO3 10H2O ये वाला याद रखना, दिस इज कॉल्ड क्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर. हम लोग जनरली, हम लोग लड़का सब क्या करेंगे, Na2CO3 ही याद रखेंगे, बट इन द एग्जाम यू विल बी गेटिंग Na2CO3 5H2O 6H2O 7H2O 10H2O. सर ये तो पढ़े नहीं, जो पढ़े नहीं वही एग्जाम में आएगा. ठीक है, तो Na2CO3.10H2O दैट इज योर सोडियम कार्बोनेट. अच्छा याद कैसे रखना है, देखो वॉशिंग सोडा क्या है, बेकिंग सोडा क्या है. बेकिंग सोडा में बी, सोडियम बाइकार्बोनेट में बी. ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट बेकिंग सोडा. आया समझ में इसका फॉर्मूला. और इसमें चेंज क्या है फॉर्मूला में, देखो Na2CO3 यहाँ पे हम लोग जो बाई लगा है वो बाई किस लिए लगा है, बिकॉज वी हैव एडेड एच. अभी इसका कैसे प्रिपेयर हुआ, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट फॉर अस, बट ये याद रखना कि एक एच का बस फर्क है. ठीक है, अगर इसका एटोमिसिटी पूछूं तो कितना होगा इसका एटोमिसिटी, NaHCO3 सोडियम एक एलिमेंट है, एक एलिमेंट है, हाइड्रोजन एक, ऑक्सीजन 3, तो कितना हो गया 5, एटोमिसिटी इज 5. Na2CO3 एटोमिसिटी कितना हो जाएगा, 3 + 2 + 5 + 1 6. समझ में आया हाउ टू फाइंड आउट एटोमिसिटी, आया समझ में.
What are the trade name? What is the trade name? Or it is also called common name. These are called chemical name. These are chemical formula. Use याद रखना पड़ेगा आप लोग को. Use generally क्या है? Caustic soda, soap and detergent. NaCl, edible, we all know that. Laundry detergent, borax. Used in softening of water, very very important. Na2CO3, हम लोग पढ़ेंगे water cement glass में. Na2CO3.10H2, it is used in softening of water. Sodium bicarbonate, it is used in the preparation of baking powder. ये भी हम लोग पढ़ेंगे acid, base and salt में. I hope अभी तक समझ में आ रहा है atoms क्या है, elements क्या है, compounds क्या है. थोड़ा सा revision करेंगे. Atoms मतलब it is the smallest particle of an element. Who is the father of atomic theory? John Dalton. And atoms are the substances which takes part in chemical reaction. Similarly, element क्या है? Elements are the substances which are made up of similar kind of atoms. Compounds क्या है? Substances which are made up of dissimilar. आया समझ में? Dissimilar kind of elements. ठीक है? Next, compounds, they are chemically combined. Chemically combined in a fixed रेशियो ऑफ वेट. फिक्स रेशियो, आई होप यू ऑल आर क्लियर. फिर से बता दे रहा हूँ, देखो जैसे हम लोग H2O ले लिए. H2O में हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है? 1. दो हाइड्रोजन है इसलिए उसको लिखे 2. आया समझ में? हाइड्रोजन का एटॉमिक मास. अभी बोलोगे सर एटॉमिक मास कहाँ से पता चलेगा? एटॉमिक मास आप लोगों को मिनिमम 40 एलिमेंट का एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर याद रखना पड़ेगा. कहाँ से याद रखेंगे? पीरियोडिक टेबल मिल रहा है मार्केट में, ले लो. और वहां से मिनिमम 40 एलिमेंट्स का एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चन सभी डायरेक्टली ऐसे भी आता है. वो क्या करेगा? डिफरेंस दे देगा, कॉलम कर देगा, एक में देगा एलिमेंट लिख लेगा और उनका एटॉमिक नंबर. यू हैव टू मैच इट. ठीक है, तो एटॉमिक नंबर याद रखना जरूरी है. कभी कभी ऐसा भी आता है कि मॉलिक्यूलर मास पूछ देगा, और मॉलिक्यूलर मास जानने के लिए आप लोग को जानना जरूरी है एटॉमिक मास. जैसे फॉर एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल देख लो. अभी वाटर का मॉलिक्यूलर मास पूछेगा, वो कैसे पता चलेगा? देखो हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है? 1. कितना हाइड्रोजन है? 2. तो 1 × 2 प्लस. ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना है? 16. कितना ऑक्सीजन है? 1. 16 × 1. तो मॉलिक्यूलर मास कितना हो गया? 18. आया समझ में? अगर एटॉमिक मास नहीं पता है तो मॉलिक्यूलर मास नहीं निकाल सकते. एंड दिस क्वेश्चन यू विल बी गेटिंग इन ALP, रेलवे का जो भी एग्जाम होगा. इन RRB एग्जाम्स यू विल बी गेटिंग मॉलिक्यूलर मास. ये तो मैं इजी वाला बता दिया. अभी Na2CO3 का पूछ लेगा, इजी है ना? Na2CO3 का, अगर Na2CO3 का पूछ लिया तो कैसे होगा? अभी सोडियम देखो अच्छा से. देखो अगर Na2CO3 का पूछ लिया, व्हाट इज द मॉलिक्यूलर मास ऑफ Na2CO3, कैसे होगा? कितना सोडियम है? 2 सोडियम. सोडियम का क्या है? 2 सोडियम का एटम है. 2 सोडियम का एटम है. इनटू व्हाट इज द मॉलिक्यूलर, व्हाट इज द एटॉमिक मास ऑफ सोडियम? 23. ठीक है, प्लस कार्बन. कार्बन का कितना एटम है? 1 है. 1. एटॉमिक मास कितना है? 12. ठीक है, ऑक्सीजन कितना एटम है? 3. व्हाट इज द मॉलिक्यूलर मास, व्हाट इज द एटॉमिक मास? इसको ऐड कर दो तो भी आंसर आएगा, दैट इज योर मॉलिक्यूलर मास. आया समझ में? कैसे मॉलिक्यूलर मास निकालते हैं? तो मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए आप लोग को एटॉमिक मास याद रखना जरूरी है. 40 एलिमेंट्स वो मैं बता दूंगा आप लोग को कौन सा एलिमेंट है. 40 एलिमेंट्स का यू हैव टू रिमेंबर एटॉमिक नंबर एंड एटॉमिक मास. आई होप you all are clear with atomic atoms, elements and compounds. So this is the story of pure substances. अभी तुम लोग बोलोगे सर pure substance क्यों बोल रहे हैं, इसको impure क्यों नहीं बोल सकते? देखो pure substance क्या है? pure substance है जैसे अभी rock salt में बोला हूँ, salt है ना. salt अगर हम लोग pinch of salt, एक बैग में से पिंच ऑफ सॉल्ट उठा रहे हैं तो उसका कंपोजिशन चेंज हो जाएगा क्या? नहीं, NaCl ही रहेगा. चम्मच में उठा रहे हो, कंपोजिशन चेंज हो जाएगा? नहीं भाई, NaCl ही रहेगा. तो कंपोजिशन नेवर चेंजेस इन केस ऑफ कंपाउंड. है समझ में? जैसे अभी बोलो
Na2B4O7। अभी ये एक लॉन्ड्री डिटर्जेंट है, अभी तुम लोग एक मुट्ठी डिटर्जेंट ले लो तो क्या Na2B4O7 का कंपोजिशन चेंज हो जाएगा? सेम रहेगा, दो सोडियम एटम, दो चार बोरोन का एटम, सात ऑक्सीजन का एटम, तो कंपोजिशन नेवर चेंजेस। इसीलिए कंपाउंड्स आर प्योर सब्सटेंस। आए समझे? सिमिलरली एलिमेंट्स, वो तो हम लोग देखें, एलिमेंट्स आर मेड अप ऑफ व्हाट? सिमिलर काइंड ऑफ एटम्स। इसीलिए एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स को हम लोग बोलते हैं क्या? प्योर सब्सटेंस। मीन्स द सब्सटेंस हुज कंपोजिशन, सब्सटेंस हुज कंपोजिशन रिमेन्स सेम थ्रू आउट द होल सैंपल। प्लीज राइट दिस डाउन, अगर नए हो तो लिख लो। What is pure substance? Pure substance क्या है? Substances whose composition, substances whose composition remains same throughout the whole sample. आया समझ में? सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन रिमेन्स सेम थ्रू आउट द होल सैंपल इज कॉल्ड प्योर सब्सटेंस। जैसे फॉर एग्जाम्पल एलिमेंट और कंपाउंड तो पता है, अभी मैं बोला 22 कैरेट गोल्ड, ये भी क्या होगा? प्योर सब्सटेंस। समझ में आएगा नहीं? और जितने भी एलिमेंट और कंपाउंड है दे ऑल आर प्योर सब्सटेंस। आई होप यू ऑल आर क्लियर। नेक्स्ट वी विल बी गोइंग टू मिक्सचर्स। डोंट वरी अबाउट दोस नेम्स ऑफ द कंपाउंड्स, नेम्स ऑफ द कंपाउंड्स विल बी गेटिंग द PDF, डोंट वरी। 50 कंपाउंड का हम लोग का बानी का बुक भी है, यू कैन रेफर दोस बुक। इन द बुक्स मेनी नंबर ऑफ कंपाउंड्स आर गिवेन, तो वो कंपाउंड्स सारे को याद करो, ठीक है? और जो भी डाउट है प्लीज राइट इन द कमेंट। नेक्स्ट मिक्सचर्स। क्या है मिक्सचर्स? मिक्सचर्स आर इम्प्योर सब्सटेंस। अभी प्योर सब्सटेंस और इम्प्योर सब्सटेंस में तो डिफरेंस पता ही चल रहा होगा। प्योर सब्सटेंस क्या था? Substances whose composition remains same throughout the whole sample. That is pure substance. Impure substance में क्या होगा? Composition different रहेगा। जैसे example देख लो, पहले example देख लो फिर definition में जाएंगे। Mixture में suppose air लिखा है ना, air, एक मिनट ना, एयर। एयर क्या है? एयर इज ए मिक्सचर और इट इज ए कंपाउंड और इट इज एन एलिमेंट। अब सबको पता है एयर इज ए मिक्सचर। क्यों मिक्सचर बोल रहे हैं भाई? एयर में क्या है? नाइट्रोजन है। एयर में क्या है? ऑक्सीजन है। एयर में क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है। एयर में क्या है? और वाटर वेपर है। तो अभी इन सब का कंपोजिशन भी डिफरेंट है। नाइट्रोजन कितना है? 78% है। ऑक्सीजन कितना है? 30-21% है। कार्बन डाइऑक्साइड कितना है? यही एग्जाम में आएगा। व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द एटमॉस्फेयर? बच्चा सबको पता है नाइट्रोजन का 78% है, ऑक्सीजन का 21% है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड का नहीं पता होगा। कार्बन डाइऑक्साइड कितना होगा? 0.035%। दिस इज अ क्वेश्चन। एंड रेस्ट जितना भी बच गया सारा क्या है? वाटर। तो यहाँ पे आप लोग देखो कि कंपोजिशन इज डिफरेंट। तो कंपोजिशन डिफरेंट है इसलिए एयर इज ए मिक्सचर। अभी यू मस्ट बी थिंकिंग सर विच टाइप ऑफ मिक्सचर, वो देखेंगे हम लोग, डोंट वरी। नेक्स्ट, सो मिक्सचर का डेफिनेशन क्या होगा? मिक्सचर्स सब्सटेंसेस दैट आर मेड अप ऑफ एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। अभी एग्जांपल देखें, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब क्या है? दीज आर ऑल कंपाउंड्स, ठीक है? सब्सटेंसेस दैट आर मेड अप ऑफ एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स, these are physically combined in any ratio of weight. This is important. जैसे compound में देखे, compounds are chemically combined in a fixed ratio of weight, था ना? है ना? Compounds are chemically combined in a fixed ratio of weight. लेकिन mixture में क्या है? Mixture में these are physically combined in any ratio of weight. Any ratio बोल दिए, एग्जाम्पल भी दिखा दिए। नाइट्रोजन में 78% था, 78%, ऑक्सीजन में 21%, तो इसमें रेशियो क्या हो गया? डिफरेंट हो गया।
इसीलिए कंपाउंड्स आर फिजिकली कंबाइंड. अभी फिजिकली कंबाइंड सब बोलोगे सर हाथ से मिलाएंगे इन लोगों, नहीं, दी आर सम एक्सेप्शनल केसेस. हाथ से जैसे सॉल्ट वाटर हो गया, अभी सॉल्ट वाटर जो सॉल्ट सॉल्यूशन है, किसी को चाहिए भाई एक चम्मच सॉल्ट, किसी को चाहिए पिंच ऑफ सॉल्ट, किसी को चाहिए दो चम्मच सॉल्ट, तो वो हुआ ना फिजिकली कंबाइंड. और रेशियो वेट, आपको चाहिए एक चम्मच, मेरे को चाहिए दो चम्मच, किसको चाहिए तीन चम्मच, मिला, समझ आया कि नहीं. तो इसीलिए वो कहा जाता है क्या, इन एनी रेशियो ऑफ वेट. दिस इज द मेन डिफरेंस बिटवीन कंपाउंड एंड मिक्सचर. कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड इन ए फिक्स रेशियो ऑफ वेट, एलिमेंट मिक्सचर्स आर फिजिकली कंबाइंड इन एनी रेशियो ऑफ वेट. फर्स्ट डिफरेंस. नेक्स्ट, मिक्सचर्स का एग्जाम्पल्स थोड़ा देख लो, ये सब इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स है. एंड ऑल दीज आर प्रीवियस क्वेश्चंस. एंड प्लीज राइट डाउन जो भी हम लोग लिख रहे हैं, जो भी यहाँ पे है स्लाइड में, कुछ भी है, इसको पॉज कीजिए, फिर से सुनिए, दोबारा सुनिए, तीन बार चार बार सुनिए, बट नोट बनाना मत भूलिए. अगर नोट बना रहे हो वेल एंड गुड, नहीं बना रहे हो तो बनाओ, ठीक है, क्योंकि अगर नोट नहीं बनाएंगे तो कुछ नहीं होने वाला, ठीक है. एंड वी ऑल नो कि इन केस ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स द कॉम्पिटिशन इज वेरी हाई. और अभी जो चल रहा है लॉकडाउन का इफेक्ट, इसमें कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर हम लोग डिसहेटेंड हो गए हैं, हम लोग के पास पेशेंस नहीं है, हम लोग हार रहे हैं. भाई ये एक चांस है जो आप लोग को भगवान ने दिया है, इसी चांस, ये जो चांस को प्लीज डोंट मिस इट. कुछ लड़के ऐसे होंगे जो तीन चार बुक ऑलरेडी खत्म कर चुके होंगे, तीन चार बार एक एक बुक को खत्म कर चुके होंगे, ठीक है. लेकिन और कुछ बच्चे होंगे जो लोग सारा चीज भूल भी गए होंगे, जो पढ़ रहे हैं, हाँ चलो ठीक है, फिर जब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा तब पढ़ लेंगे. ऐसा नहीं है, नॉर्मल हो जाएगा, एग्जाम भी आ जाएगा, लेकिन हम कभी नहीं पढ़ेंगे. फिर बोलेंगे कि सर जॉब नहीं है, ये गलत है. पढ़ना स्टार्ट कीजिए आप लोग. और अभी पहले आप बोल रहे थे कि सर क्लास आ रहे हैं, अच्छा मतलब बहुत सारा प्रेशर हो जाता है, अभी तो कहीं जा नहीं रहे हो, घर में ही बैठे हो, तो कोई टेंशन नहीं है, आराम से घर में बैठो, पढ़ते चलो, जितना पढ़ना है यही टाइम है, इस समय का सदुपयोग करो, वरना फंस जाओगे. क्योंकि आफ्टर एवरीथिंग इज नॉर्मल, जॉब्स भी देयर, जॉब्स हमेशा था, हमेशा रहेगा. जो बोलता है कि सर जॉब नहीं है, वो पढ़ नहीं रहा है, समझ आया कि नहीं. जो बोलता है जॉब नहीं है, वो पढ़ नहीं रहा है, इसलिए उसका जॉब हो नहीं रहा है. एंड वी हैव क्रिएटेड सो मेनी सक्सेसफुल स्टोरीज, एंड यू आर लकी, यू फील लकी दैट यू आर द पार्ट ऑफ दैट सक्सेस स्टोरीज. यू कैन बी द पार्ट ऑफ दैट सक्सेसफुल स्टोरीज, ओनली यू हैव टू डू द हार्ड वर्क. और हार्ड वर्क करने के लिए एक चीज है भाई, नोट बनाओ, क्वेश्चन सॉल्व करो, बस. ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि 18 घंटा 19 घंटा पढ़ो, 5 to 6 hours सफिशेंट, ठीक है. देखो, सो व्हाट आर द एग्जांपल्स, एग्जांपल्स है सोडा लाइम. सोडा लाइम में क्या है, सोडा लाइम का कंपोजिशन है NaOH प्लस CaO. NaOH, ये नाम जो भी आर्ट्स और कॉमर्स बैकग्राउंड का है वो लोग को थोड़ा डिफिकल्टी होगा, दो तीन बार चार बार पांच बार वीडियो को सुनिए और लिखिए, ठीक है. NaOH है सोडियम हाइड्रोक्साइड, और इसका ट्रेड नेम NaOH का क्या था, कॉस्टिक सोडा. वैसे कैल्शियम ऑक्साइड इसका केमिकल नेम, CaO का केमिकल नेम है कैल्शियम ऑक्साइड, एंड दिस इज कॉल्ड क्विक लाइम. रिमेंबर दिस, NaOH कॉस्टिक सोडा, कैल्शियम ऑक्साइड क्विक लाइम. वॉट इज द कम्पोजिशन, सोडा लाइम में NaOH का कम्पोजिशन है 4%. ये जनरली क्वेश्चन कम्पोजिशन का आता नहीं है कितना परसेंटेज है, लेकिन क्या करें, अगर कुछ भी हो सकता है ना एग्जाम में, तो आप लोग याद रखिए, सारा चीज को याद रखना है. NaOH का कम्पोजिशन है 4%, NaOH का परसेंटेज है 4%, एंड रेस्ट सारा कैल्शियम ऑक्साइड. And where it is used as anesthesia, it is used in submarines, it is used to remove carbon dioxide from breathing gases to prevent carbon dioxide retention. मतलब क्या, जैसे आप लोग देखे होंगे कि हम लोग मास्क लगाते हैं, ठीक है. तो मास्क का काम क्या है, मास्क का काम जैसे अभी कोरोना चल रहा है, सब मास्क लगा के घूम रहे हैं, ठीक है. ये हम लोग के लिए इतना टेंशन नहीं है, लेकिन जो हॉस्पिटल्स में है वो लोग दिन भर मास्क लगा के घूमे,
अगर वो मास्क को चेंज नहीं कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि वो मास्क में कार्बन डाइऑक्साइड कंपोनेंट्स रिटेन होकर रह जाएगा एंड दैट विल अगेन बी पॉइजनस टू द बॉडी। तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को निकालने के लिए वी आर यूजिंग दैट सोडा लाइम, वही दिखाया मैंने, टू रिमूव कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम ब्रीदिंग गैसेस टू प्रिवेंट कार्बन डाइऑक्साइड रिटेंशन। ये बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन आया है, बट इसको भी याद रखना, अगर चॉइस में NaOH प्लस CaO नहीं है तो इसको भी याद रखना है, मेन कंपोनेंट्स ऑफ सोडा लाइम इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, वाटर, NaOH प्लस KOH, CaOH2 कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, H2O वाटर, NaOH अभी बोला क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, एंड ट्रेड नेम इसका क्या है, क्या है ट्रेड नेम, कॉस्टिक सोडा, KOH पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। इसको देखो अभी याद रखना, NaOH है कॉस्टिक सोडा, KOH है कॉस्टिक पोटास, ठीक है, NaOH है कॉस्टिक सोडा, KOH है कॉस्टिक पोटास, ऑल्सो रिमेंबर द परसेंटेज। दीज आर ऑल एग्जाम्पल ऑफ मिक्सचर्स सोडा लाइम। नेक्स्ट इज योर गन पाउडर, ये क्वेश्चन पहले पहले आता था, याद रखिए, गन पाउडर, इट इज द फर्स्ट मैन मेड एक्सप्लोसिव, दैट इज गन पाउडर। गन पाउडर का कंपोजिशन क्या है, पोटेशियम नाइट्रेट, सल्फर, कोक। पोटेशियम नाइट्रेट का परसेंटेज 75, सल्फर का 10%, कोक। कोक कभी कभी एग्जाम में कोक के जगह चारकोल भी लिखता है, पीने वाला कोक नहीं है, दिस इज ए कंपाउंड ऑफ कार्बन, प्लीज रिमेंबर दिस। ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, गन पाउडर का कंपोजिशन पोटेशियम नाइट्रेट KNO3 प्लस सल्फर प्लस कोक, ठीक है। तो आई होप यू ऑल आर क्लियर विथ मिक्सचर। थोड़ा सा रिविजन करते हैं, हम लोगों ने क्या देखा, वट इज मैटर, मैटर क्या है, मैटर क्या है, एनीथिंग दैट हैज मास एंड इट ऑक्यूपाइज सम स्पेस। वट आर द फाइव स्टेट्स ऑफ मैटर, दे आर सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा एंड बोस आइंस्टाइन कंडेंसेड। सॉलिड लिक्विड गैस में डिफरेंस हम लोगों को पता है, किसमें ज्यादा इंटरमोलिकुलर स्पेस रहेगा, गैसेस में, किसमें सबसे कम इंटरमोलिकुलर स्पेस रहेगा, सॉलिड्स में। सबसे डेंसिटी किसका ज्यादा है, सॉलिड का, सबसे डेंसिटी किसका कम है, गैसेस का, ठीक है। और भी सारा बहुत सारा प्रॉपर्टीज है, वो धीरे धीरे हम लोग पढ़ते जाएंगे, यू डोंट वरी, दिस इज जस्ट ए बेसिक क्लास, ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू कैप्चर ऑल दिस थिंग्स। दो तीन बार वीडियो को देखिए और नोट्स लिखिए, ठीक है, हो जाएगा सारा चीज। अच्छा, फिर उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टीज, कौन सा प्रॉपर्टी भाई, फिजिकल प्रॉपर्टीज एंड केमिकल प्रॉपर्टीज। फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज में हम लोगों ने फिर से मैटर को डिवीजन किया, किसमें, प्योर सब्सटेंस में और इम्प्योर सब्सटेंस में। अच्छा, जब हम लोग प्योर सब्सटेंस बोल रहे हैं, प्योर सब्सटेंस मतलब क्या है, प्योर सब्सटेंस मतलब सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन रिमेंस सेम थ्रू आउट द होल सैंपल। एग्जाम्पल क्या हुआ, एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। अच्छा, इम्प्योर सब्सटेंस क्या है, सब्सटेंसेस whose composition is not same throughout the whole sample. Impure substance क्या है, impure substance में क्या रहेगा, mixtures रहेगा। अच्छा, atoms क्या है भाई, atoms है smallest particle of an element is called atoms. And second definition भी याद रखना, atoms are those particles which takes part in chemical reaction. And who is the father of atomic theory, John Dalton. Who has propounded the concept of elements, रॉबर्ट बॉयल, ठीक है। एटोमिसिटी के हिसाब से हम लोगों ने एलिमेंट को, एटोमिसिटी के हिसाब से हम लोगों ने एलिमेंट को कितना टाइप किया, एटोमिसिटी के हिसाब से कितना कैटेगराइजेशन कितना हुआ, तीन, एक है मोनो एटोमिक एलिमेंट, डाइएटोमिक एलिमेंट, ट्राई एटोमिक एलिमेंट। जैसे अभी ट्राई एटोमिक एलिमेंट बोल रहे हो, तो ट्राई एटोमिक एलिमेंट कितना है, ओजोन, O3। एंड व्हाट इज द एलोट्रोप ऑफ ऑक्सीजन, सेम ओजोन, प्लीज रिमेंबर दिस। डायएटॉमिक एलिमेंट कितना है, सात, क्या क्या, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन। इनको छोड़ के जितना भी रह गए वो सारे आपके बन गए, क्या क्या बन गए, मोनोएटॉमिक एलिमेंट्स। समझ में आ रहा है। देखो नेक्स्ट, कंपाउंड्स, वाटर कंपाउंड्स, ऐसा देख लो, एक है एटम, सिमिलर काइंड ऑफ एटम से क्या बना, एलिमेंट्स, ठीक है। डिसिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट से क्या बना, कंपाउंड्स। एलिमेंट और कंपाउंड से क्या बना, मिक्सचर्स, सिंपल, ठीक है। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंपाउंड्स एंड मिक्सचर, पहला डिफरेंस है दिया प्योर सब्सटेंस, ये इम्प्योर सब्सटेंस। सेकंड डिफरेंस है क्या, दे कंपाउंड्स आर केमिकली कंबाइंड,
मिक्सचर्स आर फिजिकली कंबाइंड, कंपाउंड्स में फिक्स्ड रेशियो ऑफ वेट, मिक्सचर्स में दे हैव एनी रेशियो ऑफ वेट, एग्जाम्पल हम लोग ने देखा है, ठीक है। और भी एग्जाम्पल देखेंगे, देखो समझ में आया मिक्सचर सारा। नेक्स्ट कैटेगराइजेशन ऑफ मिक्सचर, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन आता रहता है। जैसे एक है होमोजीनियस मिक्सचर एंड सेकेंड वन इज योर हेट्रोजीनियस मिक्सचर। होमोजीनियस मिक्सचर क्या है? मिक्सचर हुज कंपोजिशन कैनॉट बी सीन थ्रू नेकेड आई, दे आर होमोजीनियस मिक्सचर। प्लीज रिमेंबर, ये बुकिश डेफिनेशन नहीं है, ये डेफिनेशन जनरली प्रैक्टिकल डेफिनेशन है भाई। जो मिक्सचर का कंपोजिशन हम लोग नेकेड आई में नहीं देख सकते हैं उसको हम लोग बोलेंगे होमोजीनियस मिक्सचर। जो मिक्सचर का कंपोजिशन को हम लोग नेकेड आई में देख सकते हैं उसको बोलेंगे हेट्रोजीनियस मिक्सचर, कोई शक नहीं है। एग्जाम्पल एलॉयज, एलॉयज के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे, डोंट वरी। एलॉयज जैसे फॉर एग्जाम्पल ले ही लो स्टील। स्टील क्या है? एक एलॉय है। कैन यू सी द कंपोजिशन ऑफ स्टील? नहीं देख सकते। स्टील में क्या रहता है? आयरन रहेगा एंड कार्बन रहेगा। कितना परसेंटेज कार्बन रहेगा? 0.05% टू 2% ऑफ कार्बन, ठीक है, वो है स्टील। तो ये स्टील का कंपोजिशन तो नहीं देख सकते ना नेकेड आई में, तो स्टील क्या बन गया? एलॉय। एंड व्हाट इज दैट? होमोजेनियस मिक्सचर। ऐसे जैसे स्टेनलेस स्टील बोल रहे हो अभी, स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील का कंपोजिशन क्या होगा? आयरन है, क्रोमियम है, निकेल है और कार्बन भी है, 0.005% ऑफ कार्बन, ठीक है। याद रखना कार्बन भी रहता है, बुक में नहीं रहता नहीं है। आयरन क्रोमियम और निकल देके छोड़ देगा, लेकिन एग्जाम में आया हुआ है कार्बन 0.005%, ठीक है। अच्छा देखो, ये जो कंपोजिशन है स्टेनलेस स्टील यूज क्या है? स्टेनलेस स्टील का यूज जो हम लोग यूटेंसिल्स में खाते हैं ना, दैट इज स्टेनलेस स्टील। उसका कंपोजिशन हम लोग देख रहे हैं क्या? नहीं देख रहे हैं। तो वो एलॉय है एंड दोज एलॉयज आर व्हाट? दे आर होमोजीनियस मिक्सचर। आया समझ में? होमोजीनियस मिक्सचर, देखो प्योर सब्सटेंस होमोजीनियस मिक्सचर में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। प्योर सब्सटेंस मतलब कंपोजिशन हुज सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन इज सेम थ्रू आउट द होल सैंपल, दैट इज प्योर सब्सटेंस। लेकिन मिक्सचर में कंपोजिशन, होमोजीनियस मिक्सचर में क्या है? कंपोजिशन कैनॉट बी सीन थ्रू नेकेड आई, ठीक है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर, मिक्सचर्स अभी इसका अगर नहीं देख सकते हैं इसका क्या होगा? देख सकते हैं, सिंपल है भाई, इसको याद रखो मत, भावनाओं को समझो, ठीक है ना। नेक्स्ट हेट्रोजीनियस मिक्सचर, इसका क्या है? मडी वाटर देख सकते हैं, है ना, मड प्लस वाटर, कॉन्क्रीट। सीमेंट में पढ़ेंगे, अभी याद रखो सीमेंट प्लस वाटर कॉन्क्रीट, देख सकते हैं हम लोग। फिजिकली भी कंबाइन कर सकते हैं, कंबाइन करते हैं हम लोग, शुगर एंड सैंड फिजिकली कंबाइन करते हैं भाई, ठीक है। नेक्स्ट समझ में आया मिक्सचर का कैटेगराइजेशन, होमोजीनियस मिक्सचर, हेट्रोजीनियस मिक्सचर। नेक्स्ट अभी देखो कैटेगराइजेशन ऑफ हेट्रोजीनियस मिक्सचर, वेरी इंपॉर्टेंट। फर्स्ट वन इज योर कॉलॉइड्स, फर्स्ट वन इज योर कॉलॉइड्स, नेक्स्ट वन इज योर सस्पेंशन। देखो व्हाट आर कॉलॉइड्स, इंपोर्टेंट, ये जितना भी स्लाइड्स है ना ये सारा इंपॉर्टेंट है, आप लोग को एक भी स्लाइड मिस नहीं करना है। वीडियो को पॉज कीजिए, लिखिए, दो तीन बार देखिए, ठीक है, स्किप मत कीजिए। समझ में आ रहा है ना? स्किप करेंगे तो कुछ ना कुछ स्किप हो जाएगा और वही इंफॉर्मेशन एग्जाम में आ जाएगा। तो कॉलॉइड्स देखिए, कॉलॉइड्स क्या है? कॉलॉइड्स आर डिस्पर्स पार्टिकल, डिस्पर्स मतलब रैंडमली मूव कर रहा है ना, दे आर डिस्पर्स पार्टिकल्स हुज साइज, डिस्पर्स पार्टिकल्स हुज साइज वेरीज बिटवीन 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर। याद रखना, पार्टिकल्स हुज साइज वेरीज बिटवीन 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर दे आर कॉल्ड कॉलॉइड्स। व्हाट आर द एग्जांपल ऑफ कॉलॉइड्स? जेल हुआ, इमल्शन हुआ, इसको देखेंगे डिटेल्स में, डोंट वरी। अभी व्हाट आर द टाइप्स ऑफ कॉलॉइड, देखो ये भी इंपॉर्टेंट है, जो स्लाइड में है सारा इंपॉर्टेंट है, सबको पूरा याद, अच्छा से याद रखो, ठीक है। व्हाट आर द टाइप्स ऑफ कॉलॉइड? वन इज योर लायोफिलिक और हाइड्रोफिलिक कॉलॉइड, नंबर टू इज योर लायोफोबिक और हाइड्रोफोबिक कॉलॉइड।
अरे भाई हाइड्रोफोबिक, सॉरी गलत थोड़ा हो गया, हाइड्रोफोबिक कोलाइड। अभी फोबिया मतलब क्या है? डर, है ना। तो जैसे हम लोग बोलते हैं हाइड्रो, हाइड्रो मतलब क्या है? वाटर। जो वाटर को डरेगा उसको बोलेंगे हाइड्रोफोबिक। तो अभी याद मत रखना इसको। लायो मतलब वही सेम चीज है, लायोफोबिक और हाइड्रोफोबिक कोलाइड्स, दीज आर लिक्विड हिटिंग कोलाइड्स। उसका उल्टा है लायोफिलिक और हाइड्रोफिलिक। हो गया याद? क्या है इसमें? लायोफिलिक हाइड्रोफिलिक लिक्विड लविंग कोलाइड्स, दीज आर लिक्विड हिटिंग कोलाइड्स। एंड एग्जाम्पल एमल्सन्स, स्टार्च, गम, ये सारा है लायोफिलिक कोलाइड। एंड लायोफोबिक में मेटल इन वाटर, जो वाटर को हिट करता है, वाटर के साथ मिलेगा नहीं, दो आर लायोफोबिक कोलाइड्स। अभी इसमें एक इंपॉर्टेंट याद रखना है थोड़ा, देखिए कोलाइड्स में एक इंपॉर्टेंट चीज है फॉग। फॉग ये तो हम लोग जानते हैं, फॉग, फॉग के बारे में हम लोग सामने सामने देखा भी है फॉग। इसमें एक इंपॉर्टेंट फिनोमिना होता है, कैसे? देखो हम लोग को पता है ये जो फॉग क्या है, वाटर वेपर पार्टिकल्स है, दीज आर ऑल वाटर वेपर पार्टिकल्स, है ना, वाटर वेपर पार्टिकल्स। अभी जब भी हम लोग गाड़ी चलाते हैं तो अगर फॉग है तो क्या रहेगा, हम लोग को रास्ता ठीक से नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखता है भाई? क्यों, क्या होता है? लाइट का एक प्रॉपर्टी, हम लोग पढ़ेंगे फिजिक्स में, लाइट का एक प्रॉपर्टी है कि लाइट जब पास करेगा, अगर एटमोस्फियर क्लियर है तो क्या होगा, इट विल पास, इट विल रिफ्लेक्ट अपने अपने आँख में, आराम से हम लोग सारा चीज देख सकते हैं, रिफ्लेक्शन है। लेकिन अगर एटमोस्फियर में डस्ट पार्टिकल्स ज्यादा है, एटमोस्फियर में फॉग है, तो लाइट क्या करेगा, अगर डस्ट पार्टिकल्स रहा या वाटर वेपर मॉलिक्यूल्स रहा तो लाइट क्या हो जाएगा, लाइट का एक प्रॉपर्टी है दैट इज कॉल्ड स्कैटरिंग, लाइट स्कैटर करेगा। और अगर लाइट स्कैटर किया तो जितना अमाउंट ऑफ लाइट यहाँ पहुंचना था वो पहुंचेगा क्या? नहीं पहुंचेगा। तो उतना अमाउंट ऑफ लाइट रिफ्लेक्ट भी ठीक से नहीं करेगा, अगर रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है तो हमारा विजिबिलिटी क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, याद रखना ये स्कैटर क्यों किया, बिकॉज, अच्छा समझो, ये स्कैटर क्यों किया, बिकॉज दीज पार्टिकल्स दे आर मूविंग इन ए रैंडम मोशन, और दिस रैंडम मोशन इज कॉल्ड, दिस रैंडम मोशन इज कॉल्ड, सॉरी, दिस रैंडम मोशन इज कॉल्ड ब्राउनियन मोशन। भाई एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, इसको थोड़ा याद रखिए, ठीक है, ब्राउनियन मोशन। और ये ब्राउनियन मोशन का कॉन्सेप्ट भी कौन दिए थे? रॉबर्ट ब्राउन। ठीक है, ब्राउनियन मोशन क्या है? इफ द पार्टिकल्स, इफ द कोलाइडर पार्टिकल्स दे आर मूविंग इन ए जिगजैग मोशन और दे आर मूविंग इन ए रैंडम मोशन, देन दैट इज कॉल्ड ब्राउनियन मोशन। और ये जो लाइट पार्टिकल्स यहां पे स्कैटर हो रहा है बिकॉज ऑफ द ब्राउनियन मोशन, क्या हो जा रहा है, विजिबिलिटी ऑफ द आई इज गेटिंग अफेक्टेड, इज रिड्यूस्ड। तो उस इफेक्ट को हम लोग बोलते हैं टिंडल इफेक्ट। क्वेश्चंस क्या आएगा, इजी है। टिंडल इफेक्ट का फिनोमेना ऑफ टिंडल इफेक्ट इज ऑब्जर्व्ड इन कोलाइड्स, सस्पेंशन, बोथ, नॉन। आंसर क्या होगा? कोलाइड। सर मैं, टिंडल इफेक्ट हैपेंस ड्यू टू स्कैटरिंग ऑफ लाइट, रिफ्लेक्शंस ऑफ लाइट, डिस्पर्सन ऑफ लाइट, नॉन ऑफ दिस। क्या होगा आंसर? टिंडल इफेक्ट किससे हो रहा है? क्योंकि लाइट क्या हो जा रहा है, स्कैटर कर रहा है, इसलिए तो टिंडल इफेक्ट हो रहा है, विजिबिलिटी कम हो जा रहा है। समझ में आएगी नहीं? देखिए कोई भी टर्म देख रहे हैं ना, आप सोचो कितना क्वेश्चन वहां से निकाल सकते हो। ठीक है, जितना क्वेश्चन आपके दिमाग में अपने आप निकालते जाओगे ना, वो अपने आप वो सारा थ्योरी रट्टा हो जाएगा, डोंट वरी। ठीक है, तो कोलाइड समझ में आया, कोलाइड का ये इफेक्ट समझ में आया, टिंडल इफेक्ट समझ में आया। टिंडल इफेक्ट क्या है? इफ द पार्टिकल्स ऑफ द लाइट दे आर पासिंग थ्रू फॉग पार्टिकल्स और कोलाइडल पार्टिकल्स, बिकॉज ऑफ द रैंडम मोशन व्हाट हैपेंस, दे गेट स्कैटर्ड, एंड व्हेन दे गेट स्कैटर्ड देयर इज द विजिबिलिटी, द विजिबिलिटी ऑफ द आई गेट्स रिड्यूस्ड, एंड इफ द विजिबिलिटी ऑफ द आई गेट्स रिड्यूस्ड द इफेक्ट, द फिनोमेना इज कॉल्ड टिंडल इफेक्ट। आया समझ में? ब्राउनियन मोशन क्या है? ब्राउनियन मोशन क्या है? इफ द पार्टिकल्स आर मूविंग इन ए
रैंडम मोशन, वो कोई भी पार्टिकल्स हो, ऐसा नहीं है कि खाली फॉग पार्टिकल्स रैंडमली मूव करेगा, कोई भी पार्टिकल्स अगर रैंडमली और जिगजैग मोशन में मूव कर रहा है देन दैट इफेक्ट इज कॉल्ड ब्राउनियन मोशन। ब्राउनियन मोशन का कॉन्सेप्ट किसने दिया? रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है। टिल्टल इफेक्ट क्या है? बिकॉज ऑफ द ब्राउनियन मोशन द विजिबिलिटी ऑफ द आई गेट्स रिड्यूस्ड, दैट इज कॉल्ड टिल्टल इफेक्ट। आया समझ में? नेक्स्ट, दीज आर कॉलर्ड्स। ठीक है, तो आज इतना तक रहते हैं हम लोग। देखिए, आई नो वी ऑल नो अभी जो टाइम चल रहा है ये थोड़ा सा टेंशन है, बट प्लीज डोंट लूज योर फेथ, हैव पेशेंस। सब कुछ एक दिन ठीक होगा, ऐसा नहीं है कि पूरा चलेगा ये चीज। जिस दिन ठीक हो गया उस दिन सारा चीज आप लोग के लिए सिंपल होना चाहिए, और वो सिंपल तब होगा अगर आप लोग जो भी कर रहे हैं उसको कंटिन्यूसली करेंगे। जो भी कर रहे हैं मतलब ऐसे नहीं कि खेल रहे हैं, जो भी कर रहे हैं मतलब अगर पढ़ाई चालू रखे हैं तो उसको चालू रखिए। ऐसा नहीं है कि जिस दिन निकलेगा उस दिन पढ़ेंगे, उस दिन बहुत चीज़ होगा पढ़ने के लिए, ठीक है। डोंट लीव योर स्टडीज, प्रैक्टिस जितना कर सकते हो उतना करो, एंड प्लीज़ हैव पेशेंस, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और वीडियो में अगर कोई किसी को भी कोई भी डाउट है तो प्लीज़ जो कमेंट्स है कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिए, ठीक है, वो डाउट सब क्लियर कर देंगे, डोंट वरी। एंड इफ एनीथिंग यू वांट टू क्लियर योरसेल्फ तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, सारा चीज हो जाएगा। एंड लास्ट में हम लोग जैसे बोलते हैं, प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू वेरी मच।